સુરતમાં કાયદો અને વ્યવસ્થાની સ્થિતિ કઠિ રહી હોય તેવું લાગી રહ્યું છે આતંક મચાવતા હોવાની ઘટના સામે આવી છે બેસ્તાન આવાસમાં રહેતા અખ્તર શેખ નામના ઈસમ પર અસામાજિક તત્વો દ્વારા હુમલો કરવામાં આવ્યો અરબાસ બિલ્લી નામના માથાભારી ઈશમ તથા તેના સાગરીતો દ્વારા હુમલો કરવામાં આવ્યો હોવા હોવાના સ્થાનિકો દ્વારા આક્ષેપ કરવામાં આવ્યા છે અખ્તર શેખ પર અસામાજિક તત્વોએ હુમલો કરતા અખ્તર શેખને ગંભીર ઈજાઓ પહોંચતા તેને સારવાર અર્થે સિવિલ હોસ્પિટલ ખસેડવામાં આવ્યા છે માથાભારે એવા અરબાઝ બિલ્લી વિરુદ્ધ અનેક ગુનાઓ નોંધાયેલા હોવાથી થોડા દિવસ અગાઉ જ જેલમાંથી છૂટીને આવ્યો હોવાની સ્થાનિકોએ હકીકત જણાવી છે

ये हमारे मेरा नाम यासमीर है यासमीर है ये मेरे जेठ को इसने बे, बहुत में में से मारा है इसनेमाज पढ़कर आए तो एमटी के लिए पैसा मांगता है ये थोड़ी ना काम का पैसा लेकर आएंगे मेहनत कर उसको देंगे तो ये दादागिरी करता है ये छिये नहीं हमको बेहतर आवाज में सबको गरीबों से पैसे लेकर ना पीकर आता है ना मारता है हमेशा इसको गांव मारेगा दो दिन चल जाता है फिर वापस पुलिस वाले इसको छोड़ देते ये बेस्तान आवास में हमारे को चाहिए नहीं अब इसके इसको पुलिस स्टेशन में रखना है हमारे को हमेशा के लिए आपका नाम है। मेरा नाम है जाश्मीन अख्तर शेख मैं रहती हूँ भैसन आवास में मैं हाउस वाइफ हूँ एक्चुअली क्या हुआ मेरा हस्बैंड नमाज को गए थे नमाज पढ़ के आए तो एक अपने भैसन में अरबाज बिल्ली नाम का गुंडा है वो हमेशा पैसे मांगते रहता है यानी मेरा हस्बैंड थोड़ा रेम कर लेते उसके ऊपर तो सौ पचास दे देते दे। इस बार मेरा हस्बैंड ने बोला मतलब मैं अभी नमाज पढ़ के आया बोले तो बोले बाद में देता तो हस्बैंड को मानने लग गया बोले नहीं मेरे को तो अभी के अभी चाहिए हस्बैंड ने मना करे के बोले नहीं दूंगा तो बोले क्या बोले बोले रात तक बोले तुझे बता दूंगा बोले ऐसा नमाज फिर क्या हुआ ऐसा रेम से बहुत बुरी तरह से मारा है मेरे हस्बैंड को हमारे को तो इंसाफ चाहिए क्योंकि वो भेस्तान में वो गुंडा होना नहीं क्योंकि सात दिन हुआ है वो छूट के आया कायम उसकी मगज मारे तो हम लोग को कहाँ जाना हम लोग को इंसाफ चाहिए मैं हूँ सिविल हॉस्पिटल में हूँ तो मेरे हस्बैंड को पैर में आँख के पास पीछे सब जगह पे लगाए हैं पेट में भी मारा है हर तरफ से पे, रिपोर्ट करा हमने मेरे को तो इंसाफ चाहिए आपने पुलिस जी जी पुलिस केस भी करा हमने दिनोली में वहाँ से बोला है आप बोले एक सौ आठ में मेरे हस्बैंड को यहाँ सिविल में लेकर आए फिर ट्रीटमेंट चालू है मेरे हस्बैंड की मेरी तो मान यही है कि अरबाज बिल्ली पहचान में होना नहीं क्योंकि वो आज हमारे हस्बैंड के साथ हुआ फिर कल दूसरे के साथ होगा फिर और हमेशा करते फिरता है बहुत सारे गुना में बहुत सारे हाँ मार मार मारता है, जाता है घाव मारता है दो दिन आता है घाव मारता है